नमस्कार, मैं सुहानी सिंह। स्वागत है आपका आगाज टाइम में। चलिए नजर डालते हैं खास खबर पे। खबर चंदौली से, जहां पे परिषदीय विद्यालय में गुरुजी का कारनामा आया सामने। जी हां, बता दें कि स्कूल टाइम में गुरुजी कुर्सी पर ले रहे थे खराटे और स्कूल के बेंच पर बैठाकर बच्चे गुरुजी के नींद से जगाने के कर रहे थे इंतजार। जी हाँ, ननिहालों की भविष्य गुरुजी कर रहे हैं चौपट। वहीं अब कहते थे कि बच्चे पढ़े या ना पढ़े, गुरुजी को सैलरी टाइम से मिलनी चाहिए। वही सरकार का स्लोगन है कि पढ़ेगा इंडिया तो आगे बढ़ेगा इंडिया, लेकिन गुरुजी सरकार के स्लोगन को पूरी तरह से चौपट करने में जुट गए हैं। जी हां, एबीवीएस अजय कुमार के मामले के लिए ये संज्ञान हुए। बता दें कि आरोपी अध्यापक को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण मांगा गया है। स्पष्टीकरण आने के बाद भी अध्यापक के ऊपर से हो सकती है कार्रवाई। शाहबागंज के बीआरसी क्षेत्र प्राथमिका विद्यालय गांधीनगर का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए बने रहिए आगाज टाइम के साथ। धन्यवाद।